हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। आज हम आए हैं एक गांव में जो बिल्कुल देखने में एक अफ्रीका की तरह लगता है। यहाँ के बच्चे, यहाँ के घर, यहाँ के सारे लोग एकदम अफ्रीका की तरह लगते हैं। तो चैनल पे नए हैं तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलना। तो चलिए आपको उनसे मिलाते हैं। तो दोस्तों, हम एंटर हो चुके हैं यहाँ गाँव में। तो आइए आपको दिखाते हैं कि यहाँ के लोग कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, किधर काम पे जाते हैं। Try to find that piece of time that lets me freeze you in my mind. I don't want us to change, don't want us to chip away. Oh, I am trying to say. तो दोस्तों, हम आ चुके हैं यहाँ गांव के पीछे। यहाँ भाई ये कुछ काम कर रहे हैं, इनसे पूछते हैं ये क्या कर रहे हैं। तो भाई बताइए, आप क्या कर रहे हैं, इस काम के बारे में कुछ मिट्टी को बताइए। गीला करके ईंटें पाथूंगा भाई। ये बता रहे हैं कि ये मिट्टी है, मिट्टी को गीला करके ये ईंटें बनाते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये अभी ताज़ी ताज़ी ईंटें बनी हैं और ये जो आगे बनी हैं ये बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं। ये सूख रही हैं ईंटें, और वो जो उधर हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं ईंटें। ये यहाँ कुछ काम कर रहे हैं, इनसे पूछते हैं। तो भाई बताइए आप अपने कुछ बारे में। अरे भाई, कुछ बताइए, आप यहाँ क्या काम कर रहे हैं।